बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। ये वीडियो बहुत दिनों बाद आ गई। मैं थोड़ा मसरूफ़ था, इसलिए मैंने क्लासेस भी शुरू किया है यूट्यूब में, फुल मुकम्मल रिपेयरिंग का। तो मेरा थोड़ा मसरूफ़ियत थी, 4 क्लास हो गए थे, लेकिन अभी जो है ना, इंशाल्लाह मैं आगे कोशिश करूँगा। अभी डेली वीडियोज़ आएगी। यहाँ पे हमारे पास एक टैबलेट है, ये देखिए, डेल का टैबलेट है। और इसमें ये चार्जिंग जैक, ये बाज़ार में बिल्कुल नहीं मिलता। ये मैंने बहुत देखा लेकिन नहीं मिलता बिल्कुल। तो इसमें हम ये नॉर्मल चार्जिंग बेस लगाएंगे। इसका तरीका मैं आपको बताऊंगा। आओ। हाँ। इसमें मैं आपको ये चार्जिंग जैक लगाने का तरीका कंप्लीट बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पे इसका 2 स्क्रू होता है। यहाँ पे एहतियात से खोलना है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ये स्क्रीन का जैक जो है ना, यहाँ पे इसका टच का ये इसका स्क्रीन है। इसको साइड पे रखते हैं। ये देखिए, ये चार्जिंग जैक, ये कहाँ पे भी नहीं मिलता। अब इसको हम यहाँ पे लगाएंगे। देखिए, इसकी जगह हम ये चार्जिंग जैक लगाएंगे। ये वाला हम ये लगाएंगे, आम चार्जिंग जैक। तो देखते हैं, ये हमारे पास चार्जिंग जैक है, ये नहीं मिलता। तो हम इसको लगाएंगे ये आम क्यों वाला। ये इसको रिमूव करेंगे, इसकी जगह हम ये लगाएंगे, क्योंकि ये बाज़ार में नहीं मिलता। तो मैं थोड़ा जूम करता हूँ आपको। देखिए, हम सॉरी, मल्टीमीटर भी हमारे साथ है। मल्टीमीटर पहले चेक करेंगे कनेक्टिविटी सही है। यहाँ पे ब्लैक जो है ना ग्राउंड में रखेंगे, यहाँ पे ग्राउंड पे चेक करें सही है। ये थोड़ा मोटा है तो इसलिए मैं इसको ये लगाता हूँ। ये इसको ग्राउंड में रखना है। यहाँ पे फर्स्ट वाला जो है ना, ये देखिए, सॉरी, ये हमारे पास प्लस है। हर चार्जिंग जैक जो है ना, ये फर्स्ट वाला प्लस होता है, लास्ट वाला माइनस, या प्लस यहाँ पे आता है या माइनस यहाँ पे।
तो हमारे पास प्लस यहाँ पे है, माइनस हमारे पास ये है। सही है। ये वाला हमारे पास माइनस है, ये प्लस है, तो सही हो गया। अब हमारे पास ये चार्जिंग जैक है। हर चार्जिंग जैक जो है ना, यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, पहला वाला प्लस या लास्ट वाला माइनस होता है, लास्ट वाला माइनस या यहाँ पे प्लस। तो हम एक वायर यहाँ पे लगाएंगे, एक यहाँ पे। ध्यान में रखना है आपने, चार्जिंग जैक जो है ना, क्यू मोबाइल का जो है ना चार्जिंग जैक, इसका ये सॉकेट है ना, ये ऊपर है, तो हमारे पास प्लस यहाँ पे आता है, ये एक फार्मूला है, और माइनस यहाँ पे। तो हम प्लस यहाँ पे लगाएंगे, माइनस यहाँ पे। ये वाला वायर हम यहाँ पे लगाएंगे, प्लस वाला। ये लास्ट वाला जो है ना, ये माइनस, ये हम यहाँ पे लगाएंगे। डेटा वाला हम छोड़ देंगे, क्योंकि बस हमारा चार्जिंग का ताल्लुक है, क्योंकि ये नहीं मिलता, बाज़ार में नहीं मिलता, तो ये ट्रैक में कर रहा हूँ। ये प्लस यहाँ पे लगाएंगे, माइनस यहाँ पे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम छोटा सा, देखिए कितना वायर काटेंगे, 2 पीस। कि ये हमारे पास प्लस है, तो हम प्लस को क्या करेंगे, प्लस को प्लस के साथ लगाना है। ये हमारे पास माइनस हो गया। सही। ये इसको हम बाहर रखेंगे। ये सिर्फ यहाँ पे फिर मैं ये रिमूव करूँगा, यहाँ पे सेटिंग करूँगा, सिर्फ आपको समझाने के लिए या ट्रैक करने के लिए मैं ये कर रहा हूँ कि सही है कि नहीं। मैंने तो ज़्यादा टैबलेट को लगाया है, बिल्कुल 100% काम कर रहा है। तो ये डेल वाला है डबल। तो चलिए पहले हम स्क्रीन लगाते हैं। इस जैक को खोलना है पहले। और यहाँ पे जूम है।
देखिए चार्जिंग ले रहा है सही। थोड़ा जूम करता हूँ, यहाँ पे देखना है आपने सही, देखिए सही, यहाँ पे देखिए। सही है, ये बिल्कुल 100% काम करेगा, तो आप इसको ट्राई करें। हर चार्जिंग जैक जो है ना नहीं मिलता, तो ये तरीका अपनाइए आप। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर कीजिएगा। हमारा कोर्स भी चालू है रिपेयरिंग का, ज़रूर देखिएगा सारे क्लासेस। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।